आपको अगले उपाय बताता हूं क्या क्या करना। भस्त्रिका प्राणायाम करना, लंबे श्वास लेना, लंबे छोड़ना। ये डबल सिलेंडर लगा रखे हैं परमात्मा ने, राइट और लेफ्ट नॉस्ट्रिल। इनसे भस्त्रिका में लिया, फिर कपालभाति में, फिर उज्जाई में, इससे श्वास को भर करके रोक करके रखते। थोड़ी देर रोका और 10 से 20 सेकंड के बाद बाएं से छोड़ दिया। फिर यह अनुलोम विलोम 5 सेकंड में लेना, 5 सेकंड में छोड़ना। जिससे जितना बन पाए। भस्त्रिका, कपालभाति, उज्जाई, अनुलोम विलोम। जिनका बीपी बहुत हाई है, एंजाइटी है, डिप्रेशन है, मन अशांत हो रहा है, घबराहट हो रही है, चारों तरफ नकारात्मक समाचार सुनने को मिल रहे हैं, आईसीयू में कुछ लोग भर्ती हो जाते हैं तो वहां कुछ टीवी चैनल देखते हैं तो वहां चारों तरफ एम्बुलेंस की आवाजें गूंज रही हैं, बीप हो रही है चारों तरफ कानों के अंदर, ऐसे में आदमी घबरा जाता है। एंजाइटी डिप्रेशन के लिए शीतकारी भी जरूरी है। मुंह से लिया, नाक से छोड़ दिया। जिह्वा से को बाहर निकाल के मुंह से लेना, नाक से छोड़ देना। फिर अगला है दांतों के पीछे जीभ लगा के मुंह से लिया, नाक से छोड़ दिया। ये तो विशेष टेक्निक्स है। अब जब हालात खराब हो जाती है, फेफड़ा ठीक से काम कर नहीं रहा है, तब क्या क्या करें वो जरा बताते हैं। एक तो ये मैंने स्टीम लगा रखा है। ये स्टीम का इक्विपमेंट पूरे देश में सब जगह मिल जाता है। इसमें खास बात यह है, ये देसी कपूर, पीपरमेंट, अजवाइन सत और यूकेलिप्टस ऑयल, ये समान मात्रा में 10-10 ml ले लिए। 5 ml इसमें लौंग का तेल मिला दे और इसको ऐसे डाल दिया और इसको ऐसे डाल करके और इससे ऐसे स्टीम ले लें एकदम से, नाक से, मुंह से, आंखें बंद कर लें, नाक और मुंह से स्टीम ले ले, एकदम से पूरा फेफड़ा खुल जाएगा अंदर तक। ये बहुत जबरदस्त है। और लंग का फंक्शन गड़बड़ हो गया है जब अपने तो श्वासारी गोल्ड मीटर के जरिए हमें दिखाया कि कैसे कम को आपने ज्यादा किया। कई लोगों के मन में यह सवाल उठेगा कि आप तो एक्सपर्ट हैं, आप ऐसा कर सकते हैं, लेकिन बाकी लोगों के ऊपर भी क्या इतना तेजी से असर दिखा सकते हैं ये आसन? ये जो प्राणायाम बता रहा हूं ये तो अद्भुत है। अब अगले उपाय और बताता हूं। मैंने श्वेता जी पिछले 40 सालों में करोड़ों लोगों पर यह प्रयोग किया और अभी भी इस पेंडेमिक में मेरे पास लोगों के फोन आते हैं, 70-80 ऑक्सीजन लेवल हो गया, क्या करें? मैंने कहा डीप ब्रीदिंग करो, भस्त्रिका, कपालभाति, उज्जाई, अनुलोम विलोम, भ्रामरी, ओम, उद्गीत, शीतकारी करो और 5 to 10 मिनट्स के अंदर, अभी आज तक पर देखते देखते ही हमारे साथ करें और 10 to 20 सेकेंड्स आप सभी ये एक्सपीरियंस कर सकते हैं। इतना जबरदस्त इसका परिणाम है श्वेता जी। और इसके अलावा कुछ और एक्सरसाइज बताता हूं और साथ ही कुछ ऐसे उपाय, जैसे मैंने अभी ये आपको स्टीम का उपाय बताया। अभी जैसे ये जो दिव्य धारा है, इसको ऐसे नाक में लगा लिया और ऐसे सूंघ लें एक तरफ से, दूसरी तरफ से, पूरा ऑक्सीजन इतना जबरदस्त अंदर प्रवेश होगा और अंदर किसी भी प्रकार का कोई रेस्पिरेटरी सिस्टम में इरेगुलरिटी है। मन कोविड होने से पहले भी किसी भी कारण से किसी का स्ट्रेस, एंजाइटी, डिप्रेशन से ऑक्सीजन लेवल कम है, और कोविड होने के बाद क्योंकि इन्फेक्टिविटी रेट, वायरलिटी रेट बहुत ज्यादा इस बार के इस नए स्ट्रेन का, कितना ही ज्यादा कोई वायरलिटी रेट हो, इन्फेक्टिविटी रेट हो,
आप इस तरह से अपने आप को प्राणायाम करके प्रोटेक्ट कर सकते हैं। कुछ और उपाय भी बता देता हूं। जैसे मैंने स्वासारी का उपाय बताया, खाली पेट ये अणु तेल या षडबुंदी तेल नाक में डालना, स्वासारी गोल्ड बहुत ज्यादा इंफेक्शन रेट होने पर, अथवा स्वासारी नॉर्मल या स्वासारी प्रवाही या स्वासारी क्वाथ का प्रयोग कर लेना। स्वासारी प्रवाही, स्वासारी क्वाथ, स्वासारी गोल्ड या स्वासारी खाली पेट कोरोनिल खाने के बाद ये प्रयोग करने से, साथ ही हल्दी, लहसुन, अदरक, माने लहसुन, प्याज, हल्दी, अदरक, और इसमें थोड़ा सा ये दिव्य धारा मिला देते हैं और इसको हम लेप लगा देते हैं। ये लेप भी आपको हम यहां बता रहे हैं, ये कोई भी घर पे लगा सकते हैं। ये लेप जो है ये बड़ा जबरदस्त है। ये ऐसे ही, ये इसके अंदर थोड़ा सा दिव्य धारा डाला और ये लेप आप देख रहे हैं उधर हम अप्लाई कर रहे हैं। तो ये लेप लगाएं और इस लेप के साथ साथ हम जो है ये जिनको पेट की बड़ी दिक्कत है, आजकल पेट बहुत लोगों का खराब है, उसका पूरा उपाय तो बाद में बताएंगे। मिट्टी की पट्टी ऐसे रख दे, तो ये मिट्टी की पट्टी और ये लेप, ये अद्भुत चीजें, कोई भी घर पर इनको अप्लाई कर सकता है। ऐसे लगा करके फिर इसके ऊपर इसको टाइट करके एक कपड़ा बांध देते और उससे फेफड़े के अंदर एकदम से जबरदस्त रूप से एक परिवर्तन आता है और रेस्पिरेटरी सिस्टम हमारा अपने आप बहुत ही ज्यादा एक्टिव हो जाता है। फिर मिट्टी पट्टी जो मैंने बताई, ये पेट की दिक्कतें, वैसे जीरा, धनिया, सौंफ, मेथी, अजवाइन, इसका पानी हम कहते हैं रात को भिगो करके सुबह खाली पेट पी ले, तो ये पेट की गड़बड़ी से भी। और अनार, सेव, पपीता, अनार, सेव, पपीता, मुनक्का, अंजीर, ये 5 चीजें ज्यादा मात्रा में सेवन करें तो पेट की गड़बड़ी होने का भी प्रश्न है।